जमीन पर रहने वाले जानवर। डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता। कहाँ रहता है? जमीन पर। बिल्ली। कैट। बिल्ली कहाँ रहती है? जमीन पर। गाय। काऊ। काऊ भी कहाँ रहती है? जमीन पर। घोड़ा। हॉर्स। ऊंट। कैमल। हाथी। एलिफेंट। जेब्रा। जबरा। सुअर। पिग। बंदर। मंकी। और शेर। लायन। शेर कहाँ रहता है? जमीन पर। ये सारे जानवर जमीन पर रहते हैं।